215S। इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है कि इसके अंदर पानी चला गया है और ये ऑन नहीं हो रहा है। तो दोस्तों, सबसे पहले हम इसके बैटरी के कनेक्टर को निकालते, जो मैंने यहाँ पे देखें निकाल दिया है। और किसी भी लैपटॉप में या इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस में अगर पानी चला जाता है या कोई लिक्विड गिर जाता है तो उसके लिए सबसे पहले हमको उसकी बैटरी निकालना चाहिए। और तो उसमें चांस होता है कि हमारी डिवाइस जो है बच जाती है अगर फ़ौरन हम निकाल देते हैं। तो मैंने इसकी बैटरी निकाल दी। इसके अंदर पानी अभी भी देखें, इसके अंदर ये देखें पड़ा हुआ है पानी, ये देखें सारा पानी इसके अंदर, ये यहाँ पे भी पानी है। और इसके अंदर देखें, ये लैपटॉप के अंदर इंटरनल दी हुई थी बैटरी, इसलिए इसको निकालना इतना आसान नहीं था। और जिसमें एक्सटर्नल होती है उसमें हमको फ़ौरन निकाल देना चाहिए। और इसका सॉल्यूशन ये है कि निकालने के बाद हमको इसको 2-3 दिन तक, अगर आपको खोलना आता है उसको, तो खोल के उसको अच्छे से सुखवा लीजिए। और अगर नहीं आपको खोलना आता तो आप उसको हफ्ते 10 दिन के लिए एकदम ऐसे छोड़ दें। और फिर जब वो सूख जाएगा तो उसको ऑन करके चेक करें। और अगर नहीं, फिर भी नहीं चलता है, तो आपको मैं दिखाऊं कि यहाँ पे देखें, ये वाइट कलर से देखें, यहाँ पे ये मॉइस्चर हो जाता है पानी के लगने की वजह से, तो कार्बन टाइप में। तो इसको हमको साफ़ करना होता है। तो इसको आप आइसोप्रोपाइल से या पेट्रोल आपके पास है जो आसानी से पेट्रोल मिल जाता है, पेट्रोल से इसको अच्छे से जो है हम साफ़ कर लेते हैं। पे भी काफ़ी कार्बन की तरीके से, ये देखें वाइट सा हो गया है। ये देखें, यहाँ पे देखें हैं, यहाँ पे है। तो इसके लिए अभी इस लैपटॉप के लिए हम क्या करते हैं, इसको पहले अच्छे से इसको साफ़ करते हैं और इसको हीटर से थोड़ा गर्म करके सारा पानी इसको सुखाते हैं और फिर ऑन करते हैं और चेक करते हैं कि इसके अंदर क्या मसला है। तो इसकी बैटरी का कनेक्टर यहाँ पे देखें, इसको मैंने निकाल दिया है। ये स्पीकर का कनेक्शन है। तो अभी इसको मैं खोलता हूँ और इसको बाहर निकालता हूँ और चेक करता हूँ कि क्या मसला है, इसको सही हो सकता है या नहीं हो सकता है। ये कीबोर्ड का कनेक्शन निकाल दिया मैंने। यहाँ से इसके वायरलेस का दोस्तों, आपको मैं दिखाऊं, इस मदरबोर्ड के अंदर अभी जो देखें रैम आती है वो इनबिल्ड होती है। यहाँ पे ये देखें छोटे छोटे जो आईसी लगी हुई है, इसी तरीके से ये इसकी रैम की चिप लगी हुई है। और अभी जो नए लैपटॉप आ रहे हैं, काफ़ी लैपटॉप में जो है वो रैम का स्लॉट नहीं दिया होता है, इसके अंदर इनबिल्ड होती है, जिसको रिपेयर करना बहुत मुश्किल है या नहीं के बराबर है। तो इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, अगर रैम इसकी ख़राब होती है, इसका मदरबोर्ड हमको चेंज करना पड़ेगा। इसका प्रोसेसर भी देखें, यहाँ पे इनबिल्ड दिया हुआ है। प्रोसेसर ख़राब होता है तो पूरा बोर्ड चेंज करना पड़ेगा। तो इस तरीके के भी लैपटॉप आ रहे हैं मार्केट में। तो चलिए इसको निकालते हैं, देखते हैं क्या हो सकता है इसके। टिश्यू पेपर से साफ़ करते हैं पहले इसको। ये इसके माउस का कनेक्टर भी निकाल देते हैं। को दिखाऊं कि यहाँ पे देखें हार्ड डिस्क नहीं लगी हुई है। और हार्ड डिस्क की जगह पे यहाँ पे एसएसडी हार्ड डिस्क लगी हुई है, जो यहाँ पे लगी हुई है। ये देखें, ये एसएसडी हार्ड डिस्क लगी हुई है यहाँ पे। और ये देखें
इसका सारा चीज़ इनबिल्ड दिया हुआ है। ये देखें, इसका वायरलेस का वो है, कार्ड है यहाँ पे, वो इनबिल्ड दे दिए है। सारा कुछ इसके अंदर इनबिल्ड दिया है। कुछ भी ख़राब होता है तो हम बदल नहीं सकते। बस ये एसएसडी दिया हुआ है इसने। अगर हार्ड डिस्क का मसला होता है इसकी एसएसडी, तो यहाँ से निकाल के दूसरी हार्ड एसएसडी लगा सकते हैं। ये देखिए, इसके अंदर सारा पानी है, नीचे भी। शीट उसको बहुत हल्के हल्के से देना है, बहुत ज़्यादा नहीं देना है। तो दोस्तों, सबसे पहले इसको पावर दे के चेक करते हैं। ये पावर दे दिया हमने और इसको ऑन करते हैं। तो ये ऑन हो गया है। ठीक है, अभी इसको बोर्ड के अंदर रखते हैं। बोर्ड को अंदर लगाते हैं। ये ऑन तो हो गया है। अब इसको चेक करना है कि ये डिस्प्ले दे रहा है या नहीं दे रहा है, और इसकी और बाकी चीज़ें सही से काम कर रही हैं कि नहीं कर रही हैं। और यहाँ पे लगाते हैं इसका पावर और इसको करते हैं ऑन। तो ये देखें दोस्तों, डिस्प्ले इसका आ गया है। तो अभी इसको हम ऑफ करते हैं।
इसको फ़िलहाल के लिए टेम्परेरी इसको ऐसे ही बंद करते हैं। इसको कम्प्लीटली बंद नहीं करते हैं अभी, और इसको चेक करते हैं। तो अभी इसको फिर चेक करते हैं दोबारा से कि इसकी हार्ड डिस्क वगैरह और सारी चीज़ें काम कर रही हैं सही से।